जय जगन्नाथ सांग मैंने आजिकार वीडियो थिला एनिवर्सरी गिफ्ट अनबॉक्सिंग। फर्स्ट गिफ्ट ये मोर सान भाई और सान भौणी आनी देथिले। बहुत सुंदर थिला, बहुत स्पंज थिला, बहुत क्यूट लगुला। यहाँ मोर मझिया नणद नणदे आनी देथिले, बहुत सुंदर लगुला फोटो फ्रेमटा। आउे मो बापा बो आनी देथिले। यहाँ थिला मो बापा बो तरफ गिफ्ट। मो बापा बो दुईटा वाच देथिले, गोटे हजबैंड को आ गोटे मते। जो दिरा वाच बहुत सुंदर होता से हजबैंड को वाच था। यहाँ जो देखो मुझे मो वाच था, बहुत सुंदर लगुला। आहरी दुईटा गिफ्ट आनी स्पेशली मो पाई देथिले। हेटा गोटे सोना नाकफुल थिला, आ गोटे दुईटा झुंटिया थिला। माने बहुत सुंदर लगुला झुंटिया और नाकफुल, बहुत ही बढ़िया लगुला। तापर यही गिफ्टा मो बड़ भौणी भिणे आनी गोटे काचर ग्लास सेट थिला, बहुत सुंदर लगुला। तो फाइनाली हजबैंड देथिले गोटे गिफ्ट। हजबैंड देथिले गोटे डायमंड हार, जोटा कि बहुत सुंदर लगुला। ये वीडियो केमती कौन लगला निश्चय कमेंट जनइबे। रही बाय बाय।